का भंवर करे पुकार, प्यार का राग सुनो। हुस्न भी फानी और इश्क भी फानी है, हंस के बिता ले दो घड़ी की जवानी है। और हो तुम या कोई हकीकत, कौन हो तुम बतलाओ। मोरा गोरा अंग ले ले, मोहे शाम रंग ले ले। रिमझिम के तराने लेके आई बरसा। ये खूबसूरत यादगार गाने हैं संगीतकार सचिन देव बर्मन यानी एस.डी. बर्मन के। लेकिन क्या आपको मालूम है कि एक समय ऐसा था जब एस.डी. बर्मन की धुनों को सुनकर उनके फिल्म निर्माता खर्राटे मारने लगते थे। फिर आखिर कैसे संगीतकार एस.डी. बर्मन ने बनाई अपनी राह, कैसे मिली उन्हें कामयाबी, बताएंगे आपको। आप बस कीजिए थोड़ा इंतजार और देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। नमस्कार। इस एपिसोड में हम बात करेंगे संगीतकार एस.डी. बर्मन की, उनके गानों की और उनके फिल्मी सफर की। दोस्तों, एस.डी. बर्मन के संगीत में ऐसा आकर्षण है कि हर कोई उनके गानों की तरफ खींचा चला आता है। इसके पहले कि हम आपको खराटे वाली कहानी सुनाएं, आप एक बार फिर संगीतकार एस.डी. बर्मन के चंद यादगार गाने सुन लीजिए। वहाँ कौन है तेरा मुसाफिर, जाएगा कहाँ। ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। चल रही सजनी अब क्या सोचे। छोड़ दो आचल, जमाना क्या कहेगा। हा इन अदाओं का। दोस्तों, एस.डी. बर्मन जब 1944 के अक्टूबर महीने में बम्बई पहुंचे थे, तब किसी को नहीं पता था कि आने वाले सालों में हिंदी सिनेमा को एक ऐसा संगीतकार मिलने वाला है जिनके गानों को पूरा हिंदुस्तान सुनेगा और सराहेगा भी। तुम तो न कहो, हम खुद ही से खेले। एस.डी. बर्मन के बम्बई आगमन के समय बॉम्बे टॉकीज टूट चुका था और इसका एक हिस्सा फिल्मिस्तान बन चुका था। इसके कर्ता धर्ता थे शशधर मुखर्जी यानी एस. मुखर्जी। उनके साथ फिल्मिस्तान आए थे राय बहादुर चुन्नीलाल, ज्ञान मुखर्जी और अशोक कुमार। दोस्तों, फिल्मिस्तान ने मैदान में आने के बाद अपनी पहली फिल्म का ऐलान भी जल्द कर दिया था, चल चल रे नौजवान। इस फिल्म के लिए फिल्मिस्तान को फिल्म निर्माण के हर मोर्चे पर लोगों की जरूरत थी। दरअसल एस.डी. बर्मन का बम्बई आना फिल्म चल चल रे नौजवान का ही नतीजा था। एस.डी. बर्मन फिल्मिस्तान से जुड़ चुके थे, बम्बई में उनकी रोजी रोटी का इंतजाम हो चुका था। फिल्मिस्तान ने एस.डी. बर्मन को जो अपनी पहली फिल्म सौंपी थी वो थी शिकार। शिकार की कहानी अंग्रेजों को खुश करने वाली थी। इसकी पृष्ठभूमि बना था द्वितीय विश्व युद्ध। दोस्तों, शिकार बनी और 5 जनवरी 1946 को बम्बई के रॉक्सी सिनेमा में रिलीज हुई। बम्बई में संगीतकार एस.डी. बर्मन का पहला गाना गाया था अशोक कुमार ने। गाने के बोल थे, डोल रही है नैया। शिकार के बाद संगीतकार एस.डी. बर्मन ने फिल्मिस्तान की फिल्म 8 डेज में संगीत दिया था। ये फिल्म रिलीज हुई थी 9 मई 1947 को। 8 डेज का संगीत भी लोकप्रिय हो गया था और लोगों ने इसे काफी पसंद किया था। दोस्तों, फिल्मिस्तान के साथ संगीतकार एस.डी. बर्मन की शुरुआत बढ़िया रही थी, लेकिन ये सब हुआ था कैसे और इसके पहले की कहानी क्या थी, इसके बारे में संगीतकार एस.डी. बर्मन ने 18 मार्च 1955 की फिल्म फेयर पत्रिका में एक लेख लिखा था। इसमें उन्होंने लिखा था, मैंने अभी अभी मलाड के एक औपचारिक समारोह में फिल्मिस्तान ज्वाइन किया है। मैं वहां फिल्मिस्तान के मुखिया एस. मुखर्जी, अशोक कुमार और कवि और गीतकार प्रदीप के सामने अपने गानों को दोहरा रहा था। मैं गा ही रहा था कि वहां सभागार में एक जोर की आवाज हुई। आवाज से लगा कि श्रोताओं में से किसी ने मेरी जोरदार तारीफ की है। जब मैंने आवाज की दिशा में देखा तो दंग रह गया। वहां मेरे बॉस एस. मुखर्जी बैठे थे। एस. मुखर्जी बहुत बड़े संगीत प्रेमी हैं और उनका स्टाइल भी वही है जो मेरा है। फिर भला कैसे मैं उन्हें संतुष्ट कर सका। उन्होंने आगे लिखा था, जैसे जैसे दिन बीतता गया मुझे लय और ताल के बारे में, एस. मुखर्जी की पसंद और नापसंद के बारे में नई नई चीजें पता चलती गई। मैं उन दिनों हर दिन लंच के बाद अपना हारमोनियम लेकर एस. मुखर्जी के कमरे में चला जाता था। सोफे पर लेटकर वो आराम से मेरे कंपोजिशन सुनते थे। इसके बाद उनकी आंखें बंद हो जाती थी
कुछ पलों के बाद मुझे उनके खर्राटे की आवाज़ सुनाई देने लगती थी। खर्राटा इस बात का प्रमाण होता था कि मेरे कॉम्पोजिशंस उन्हें पसंद नहीं आए। मेरी मुश्किलों का सिलसिला 2 महीनों तक चला। अब मेरा धैर्य जवाब देने लगा था। मैं इस नतीजे पर भी पहुंच गया था कि आखिर मैं अपने बॉस को संतुष्ट नहीं कर पा रहा हूं, तो फिर फिल्मिस्तान में बने रहने का कोई मतलब नहीं है। मैं यहां उन्हें लोरी सुनाने तो नहीं आया हूं। अगले दिन मैं इस बात का फैसला कर लेने के इरादे के साथ उनके कमरे में गया। उस दिन भी हमेशा की तरह मैंने हारमोनियम बजाना शुरू किया और अपनी एक धुन उन्हें गाकर सुनाने लगा। अब एस मुखर्जी की आंखें बंद हो चुकी थीं। मैंने गाना बंद कर दिया। इससे ज़्यादा मैं कर भी क्या सकता था। अब मैं उनके खर्राटे का इंतज़ार कर रहा था। लेकिन ये क्या, बॉस जाग गए और फिर उन्होंने मुझसे कहा, मिस्टर बर्मन, आप इसे रिकॉर्ड क्यों नहीं कर लेते? रिकॉर्ड कर लूं? क्या रिकॉर्ड कर लूं? मेरा मतलब ये धुन। आप म्यूजिशियंस को बुला सकते हैं और अभी इस धुन की रिहर्सल शुरू कर सकते हैं। मैं सोच में पड़ गया। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि इतने समय तक तो मैं उनके लिए धुनें तैयार कर रहा था, वो सभी बेकार हो गई थी और उन्हें ये धुन पसंद आई थी। आखिर क्यों? इसका उत्तर मुझे उसी दिन मिल गया जब मैंने अपने स्टूडियो के रूम बॉय को वो ही धुन गुनगुनाते हुए सुना, वो भी एकदम हूबहू। उसके बाद से मैं जब भी कोई धुन बनाता पहले उस रूम बॉय से पास करवाता। इसका मुझे फ़ायदा भी हुआ। जिस जिस धुन को मैंने उस रूम बॉय से अप्रूव करवाया वो सारी धुनें अपना काम कर गई। बाद में मुझे अपने बॉस एस मुखर्जी की पसंद का कारण समझ में आ गया। एस मुखर्जी ने मुझे एक बार कहा था, मिस्टर बर्मन, म्यूजिक का आपका अपना स्टाइल है जो कि मुझे पसंद है, इसे बनाए रखें, लेकिन इसे इस अंदाज में प्रस्तुत करें कि सिनेमा देखने वाले इन्हें पसंद करें और उनके साथ सहज महसूस करें। और ऐसा सिर्फ बम्बई या बंगाल में नहीं हो, बल्कि सारे हिंदुस्तान में हो। रिमझिम के तराने लेके आई बरसात। दोस्तों, बाद में संगीतकार एस.डी. बर्मन ने जो धुन बनाई उस पर पूरा हिंदुस्तान झूमा। एस.डी. बर्मन की धुनों पर मोहम्मद रफ़ी ने जो गाने गाए, उनका तो पूरा हिंदुस्तान दीवाना हो गया। जरा देखिए। खोया खोया चांद, खुला आसमान, साथी न कोई मंजिल, दिया है न कोई महफिल, अपनी तो हर आह एक तूफान है। इस एपिसोड में आज बस इतना ही। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब जरूर कर लें। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार। चल रही सजनी अब क्या सोचे।